तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हो आप सभी लोग। तो दोस्तों फिर से तुम्हारा भाई लेके आ चुका है न्यू क्रेजी प्रैंक। तो दोस्तों एंड तक बने रहना, तुम्हारे भाई को सपोर्ट बनाए रखना। तो दोस्तों मैं इस बार भी और पादने वाला ही वीडियो बनाया दोस्तों स्पीकर से। पिछली वीडियो में आप लोगों ने बहुत प्यार दिखाया, तो वैसा ही प्यार इस वीडियो में दिखाया दोस्तों। और इसमें 2 वीडियो ऐड किया है दोस्तों मैं, कितनी चोर वाला छोटे बच्चों का। तो देख के बताऊँ दोस्तों कैसा लगे। तो चलो मिलते फिर नेक्स्ट प्रैंक में दोस्तों। तो चलो मुझे अपने घर जाना है। हेलो सर जी, एक लड़का मिला है और यहीं पे पैसे गिन रहा है। और तो उसको लालू के बड़ा हरामी हो। उसको शक हो गया, साथ से खड़ा हो गया। और क्या नाम है बेटा तेरा? हाँ जोर से तो बोल। अर्जुन। अर्जुन अर्जुन नाम का इसको लालू क्या उठा गया। कितने में चल जाएंगे? 1 लाख मिल जाएगा क्या? पकड़ रहे इसको। हाँ भैया, 10-12 साल का लड़का है। हाँ लेके आ जाओ क्या उसको? नहीं ना, लेके आ जाते ना। हाँ 1 मिनट रुको, पकड़ता उसको। पकड़ रहे। तो फाइनल दोस्तों अपना वीडियो हो चुका है शूट। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना। तो दोस्तों एंड तक बने रहना। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो में कमेंट कर देना दोस्तों एक। और ऐसे ही नेक्स्ट प्रैंक में और दोस्तों तगड़ा लाने वाले, और देखते दोस्तों क्या होता है तो आगे। और ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना। भाई क्या बोल रही तो सुन लो। हेलो भाई, एक लाइक करना, करना प्लीज सबर कराए सर व्हाटएवर। मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले, इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।
तो जान दो किसी भी बात की देरी से, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो मिलते हैं फिर, टाटा बाय बाय। साला सब